محمد و آل محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صلوات الله وسلم على محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات. برادران عزیز، قرآن حکیم کے ایک انتہائی مختصر سے سورہ مبارکہ کی ابتدائی چند آیتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہیں. موجودہ ترتیب قرآنی کے اعتبار سے یہ سورہ مبارکہ تین 95 نمبر پر ہے. قرآن مجید میں کل 114 سورے ہیں، اور اس سورہ مبارکہ میں کل 8 آیتیں ہیں. چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں، مگر کیا غضب کی آیتیں ہیں، کیا قیامت کی آیتیں ہیں. سورے کا موضوع بھی بہت اہم ہے، اور سورے کا مضمون بھی بہت اہم ہے. لاہور اردو زبان و ادب کا مرکز رہا ہے، تو مجھے یہ توقع نہیں ہے کہ آپ موضوع اور مضمون کے فرق سے واقف نہیں ہوں گے. موضوع الگ ایک چیز ہے، مضمون الگ ایک چیز ہے. قرآن حکیم میں، میں بار بار عرض کرتا رہا ہوں کہ پورے قرآن مجید کا ایک موضوع ہے. اب تو یہ جملہ یاد ہو گیا ہوگا نا سب کو، پورے قرآن مجید کا ایک موضوع ہے، اور وہ ہے توحید. ایک ہی موضوع ہے. کوئی پوچھے بھائی قرآن کا موضوع کیا ہے؟ توحید، حقیقت توحید. لیکن حیات اور کائنات کے جتنے مسائل ہیں وہ سب قرآن مجید نے اسی ایک بنیاد پر تفسیر بھی کیے ہیں، اور ان کے حل بھی پیش کیے ہیں. اب اس میں مضامین سینکڑوں نہیں، ہزاروں نہیں، کروڑوں مضامین ہیں. اتنے مضامین ہیں کہ قرآن مجید کے مضامین کا احصاء نہیں ہو سکتا. اب ایک جملہ عرض کروں، ایک موضوع رکھتے ہوئے
अनगिनत मजामीन का समूह देना किसी एक काम में, किसी एक किताब में, ये उसी हस्ती का काम हो सकता था जो तने तनहा एक वाहिदो अहदो फर्दो समदो यक्ताओ यगानाओ वित्र होते हुए ऐसी कायनात सजा सके जिसकी कसरतों की कोई इंतहा नहीं। हकीकत हस्ती, मगर कितने हैं मनाजिर हस्ती, एक है हकीकत हस्ती मगर कितने हैं मनाजिर हस्ती। ये वहदत दर कसरत और कसरत दर वहदत, इसे तो सूफियाए किराम ने बहुत पेश किया है, औलियाउल्लाह ने बहुत पेश किया है, शुआरा उदबा ने भी पेश किया है, मगर तफसीर मकाम तफसीर पर शायद ये इस तालिब इल्म की पहली जुरत है जो इस तरफ मतवज्जह कर रहा है कि वहदत दर कसरत और कसरत दर वहदत। देखना हो तो कुरान देख लीजिए, चाहे तो कायनात देख लीजिए, चाहे तो कुरान देख लीजिए। कुछ अर्ज कर रहा हूँ, चाहे तो कायनात देख लीजिए, चाहे तो कुरान देख लीजिए, चाहे तो हबीब किबरिया की ज़ात देख लीजिए। खुदा की कसम ये कुरान मजीद हकीकत मुहम्मदिया की सूरत कतबी है। लिखे हुए मुहम्मद का नाम है कुरान, बोलते हुए कुरान का नाम है मुहम्मद, सलावात पढ़ते मुहम्मद वाले, कुरान सूरत कतबीय इंसान कामिल है। एक इंसान कामिल क्या होता है? एक इंसान कामिल पूरा कुरान होता है। छोटे छोटे जुमले हैं, याद रखिएगा। एक इंसान कामिल क्या होता है? एक इंसान कामिल कुरान होता है। मुहम्मद कुरान है और सिर्फ मुहम्मद कुरान नहीं है, इंसान कामिल की फहरिस्त है हमारे पास। दुनिया एक इंसान कामिल को तलाश करती है, हमारे मकतब में आ जाए 14 इंसान का। सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद। जो औरत को इंसान ही नहीं समझते थे उनके लिए भी काबिल गौर है कि 14 इंसान कामिल में एक हस्ती वो है जो औरत होने के बावजूद इंसान कामिल है। इंसान कामिल, आप ताज्जुब न कीजिएगा, आज इस मौजू को छेड़ूंगा नहीं, बस जुमला आ गया तो हंस कर दिया कि अभी तक बाज़ ऐसे मकातिब फिक्र हैं कि जो औरत को इंसान नहीं मानते, और माजी में तो बहुत थे जो औरत को इंसान ही नहीं मानते थे, औरत को अपने इस्तेमाल की एक चीज़ समझते थे, एक कमोडिटी समझते थे। औरत इंसान कामिल है, औरत इंसान है, और औरतों में भी इंसान कामिल है।
فاطمہ بنت زہرا صلوات اللہ اس سورہ مبارکہ میں بھی کل اپنے برادر ارجمند سہیل رضوی صاحب کے مودت کدے پر جو مجلس تھی اس میں میں نے جس سورہ کا انتخاب کیا تھا اگرچہ اس پر پوری گفتگو نہیں ہو پائی نہیں ہو پائے وہ سورہ بھی قسموں سے شروع ہوتا ہے والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها گیارہ قسموں کے بعد ارشاد الہی ہے فالہمها فجورها وتقواها قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها نفس انسانی کی بات چھیڑ دی گئی اور یعنی گیارہ قسموں کے بعد نفس انسانی کا تذکرہ خود نفس انسانی کی عظمت کو ظاہر کرتا ہے اور اس سورے میں دیکھیں والتین والزیتون والطور سینین وہذا البلد الامین چار بڑی قسمیں والتین قسم ہے والزیتون قسم ہے وطور سینین قسم ہے وہذا البلد الامین قسم ہے اس کے بعد کس کا ذکر ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم تینوں زیتون کی قسم طور سینین کی قسم بلد امین کی قسم ہم نے انسان کو بہترین اندازہ خلقت کے ساتھ پیدا کیا ہے اس وقت معاشرے انسانی کا سب سے بڑا زیاں یہ ہے کہ انسان ہر چیز کا قدر شناس ہے سوائے اپنے کائنات کی ہر چیز اختیار کرنا چاہتا ہے اپنے کو بکھیر کر سمجھتا مغالطہ فکری یہ ہے سمجھتا ہے کہ وہ اپنی ذات کے لیے کچھ کر رہا ہے لیکن وہ جو کچھ کر رہا ہے وہ غیروں کے لیے کر رہا ہے اپنی ذات کے لیے کچھ کر ہی نہیں پا رہا ہے جدید معاشی حالات نے جدید معاشرتی حالات نے جدید تہذیبی حالات نے انسان کو اس طرح بنا دیا ہے مشین کا پرزا کہ وہ 24 گھنٹے کام کرتا ہے مگر دوسروں کے لیے اپنے لیے کام نہیں کر پاتا بہت بڑا المیہ ہے اسے سوچیں اسے سمجھیں جوانوں کے لیے بطور خاص سوچنے کی بات ہے آپ دو دھوپ کر رہے ہیں 16-16 گھنٹے لڑکے نوجوان کال سینٹرز میں بیٹھ کر ڈیوٹی دے رہے ہیں نفسیاتی مریض ہوئے جا رہے ہیں کس کے لیے کر رہے ہیں غور فرما رہے ہیں بہرحال اب اس موضوع کو کل بہت کچھ اس پر گفتگو کر چکا جو ذہن رسا رکھتے ہیں ان کے لیے ایک اشارہ کافی ہوتا ہے میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ اگر کوئی شخص اپنے اندر تبدیلی لانا چاہتا ہے انقلاب اپنی ذات کے اندر برپا کرنا چاہتا ہے تو بڑے سے بڑے انقلاب کے لیے ایک کلمہ کافی ہوتا ہے اور اگر کوئی انقلاب برپا ہی نہ کرنا چاہے پورا قرآن نہ کافی زندگی بھر تقریریں ہم کرتے رہے نہ کافی دنیا لاکھ کہتی رہے قرآن کافی ہے مگر خدا کی قسم قرآن ناکافی ہے آخر موجود ہے قرآن مگر ملت اسلامیہ میں زندگی کے آثار کیوں نہیں ہیں ارتقا کے آثار کیوں نہیں ہیں بہرحال میں اس موضوع پر آج گفتگو نہیں کروں گا اگرچہ یہ موضوع بھی قرار دیا جا سکتا ہے چونکہ قرآن مجید کے اس سورہ مبارکہ کا اگرچہ موضوع تو ہے قیامت اور آخرت
मगर कयामत और आखिरत के मौजू को कुरान मजीद ने इस सूरे में जिस तरह पेश किया है उस पर मजमून जो है वो मजमून आजमत वजूद इंसानी का है। आजमत वजूद इंसानी को पहले पेश किया, पहले अपनी खिलकत की तरफ मुतवज्जे किया, आसार खिलकत की तरफ मुतवज्जे किया, आसार कुदरत की तरफ मुतवज्जे किया, आसार हिदायत की तरफ मुतवज्जे किया। ये चार कसमें कयामत की कसमें, वह तीन बज़ाहिर तीन और जैतून दो फल हैं, दो मेवे हैं दरख्तों के, अंजीर और जैतून दो मेवे हैं, मगर मुराद इनसे क्या है? वतूर सीनी एक पहाड़ का जिक्र है, बलद अमीन एक शहर का जिक्र है ना। पूरी कायनात को गोया खुदावंद आलम ने तीन अलामतों में पेश कर दिया, पहाड़ जमादात की अलामत, तीनों जैतून नबादात की अलामत, बलद अमीन इंसानी मुआशरे की अलामत, एक भरा पूरा आबाद शहर। तो या पूरे कायनात की कसम खाली, ये एक रुख है। दूसरा रुख ये है कि जो मुफस्सरीन ने बेशतर मुफस्सरीन ने जिसे पेश किया है कि तीनों जैतून से मुराद बिलखसूस ये तीनों जैतून फल नहीं है, ये मेवे नहीं है, बल्कि तीनों जैतून से मुराद वो मकामात हैं जहाँ तीनों जैतून की सबसे ज़्यादा काश्त होती है, पैदावार होती है। और वो इसलिए मुराद है चूंकि वहां अल्लाह के दो उलुल आज़म नबी मबऊस हुए। तूर सीना ये जबल मुनाजात है, तूर सीना वो पहाड़ है जिस पर अल्लाह के उलुल आज़म पैगंबर ने मुनाजात की है अपने रब के साथ, गुफ्तगू की है। और जनाब मूसा अला नबीना व अलैहि सलाम पर वही नाजिल हुई है। और बलद अमीन वो शहर है कि जिसमें सादिक व अमीन पैगंबर मबऊस हुआ है। गोया के तमाम हामिलीन शरीयत अपने उलुल अज़्म अंबिया और उनके आसार व मकामात की कसम खाकर, खुदा कह रहा है कि खुदा के इन चीजों की कसम, इन चीजों को गवाही में पेश कर रहा हूं तुम्हारे सामने कि मैंने इंसान को बेहतरीन अंदाज़े खिलकत के साथ पैदा किया। मगर देखो तो मेरा कानून मकाफात, कानून मकाफात, लकद खलकना लिंसान फी अहसन तक़वीम थुम्मा रददनाहु असफल साफ़ीन, हमने बेहतरीन तकवीम पर इंसान को खल्क किया और उसके बाद पस्तरीन मंजिल पे उसको पहुंचा दिया। कहने का मकसद क्या है? थुम्मा रददनाहु असफल साफ़ीन इल्ला लदीना आमनू व अमिलु सालिहात फलहुम अजरुन गैर ममनून फमा युकद्दिबुक बअदु बिद्दीन अलैसल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन। असल मौजू है आखिरत, असल मौजू है कयामत, असल मौजू है अदल इलाही। इस मौजू पर इस्तिदलाल क्या है? कानून मकाफात। इस्तिदलाल को किस मजमून में पेश किया है? मजमून अज़मत इंसानी। समझ में आ रही है बात? मौजू है आखिरत, दलील है दलील मकाफात, कानून मकाफात। कानून मकाफात क्या है? कानून मकाफात ये कि जो करोगे वो भरोगे, ये जो करोगे वो भरोगे ही को इस अंदाज से पेश किया है कि देखो हमने तुमको पैदा तो किया बेहतरीन मंजिले तखलीक पर, मगर तुम्हारे आमाल अगर अच्छे नहीं हैं तो ये ना समझो कि हम इस बात का ख्याल करेंगे कि हमने क्या पैदा किया था, कैसा पैदा किया था,
हमने जिस मकाम पर तुम्हें पैदा किया था अगर तुम खुद उस मकाम की हिफाजत नहीं करोगे तो हम बदतरीन दर्जे तक पहुंचा देंगे। ये थोड़ी के कोई काहिराना निजाम है कि तुम मरदना हो असफल साफरीन, हमने वो बुलंदी पे पैदा किया और बस्ती पे पहुंचा दिया, बुलंदी पर पैदा किया और बस्ती पर पहुंचा दिया। नहीं, ये बात नहीं है कि खुद खुदा ने ऐसा कुछ किया। ये सुम्मा में बहुत बड़ी बहस पोशीदा है और यहां पर फिक्रंगेज बात यह है कि देखो हर खालिक को अपनी तखलीक से मोहब्बत होती है, मुझे भी तुमसे मोहब्बत है, मुझे भी तुमसे मोहब्बत है। मैंने तुम्हें बेहतरीन अंदाज़ तख़लीक पर, बेहतरीन साँचे वजूद में, वजूद के बेहतरीन साँचे में तुम्हें पैदा किया, लेकिन उसके बावजूद ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ, हमने तुम्हें बदतरीन मंजिल पे फेंक दिया। बिल्कुल सही कहा, इल्ला लदीना आमनू, सिवाय उनके के जो ईमान लाने वाले हैं, वह अमलो सालेहात और अच्छे काम करने वाले हैं, उनके लिए क्या है, फलहुम अजरुन गैरु ममनून, उनके लिए बेअंदाजा अजर है। कुरान मजीद की तरकीबें आसान नहीं है समझना, इसी सूरे में कम से कम चंद तरकीबें ऐसी हैं जिनका समझना बहुत दुश्वार है। पहली तरकीब अहसन तकरीब की है, इसका समझना क्या आसान है, तर्जुमा आसान है, मैंने कर दिया बेहतरीन अंदाज़ तख़लीक, मैं क्या हक अदा हो गया, मफहूम अदा हो गया, मज़मून अदा हो गया, अदा नहीं हुआ। अजरुन गैरु ममनून, ये तरकीब बेपनाह मानवियत रखती है, इसे किसी दूसरी जबान में ट्रांसलेट किया ही नहीं जा सकता, सिर्फ चंद तौज़ीही बातें कही की जा सकती हैं। अब आप यहां पर जरा ठहरे हैं और पहले मौजू की जरा अहमियत का और अंदाजा कर लें, आखिरत का मौजू कितना अहम मौजू है। आखिरत फरामोशी इस वक्त माशरे का दूसरा बड़ा अंसर है जो उसे तबाही तक ले जा रहा है। पहला अंसर खुदा फरामोशी, दूसरा अंसर आखिरत फरामोशी। खुदा फरामोशी पहला अंसर है, कल जो जुमले अधूरे रह गए तकरीर में, मैं ये कह रहा था कि आज के मुआशरे की कदरें इश्तिहारात मुतय्यन करते हैं, लेकिन माजी में जो मुआशरे इंसान के थे उन मुआशरों में वाकया इतनी बुराइयां नहीं थी। क्यों नहीं थी, इसलिए कि कदरों का तय्यन न इश्तिहारात करते थे, न मार्केट में होता था, न समाज करता था, न फर्द करता था, कदरों का तायुन खुदा की मर्जी और मसलहत पे हुआ करता था। माएं, जाहिल माएं, बूढ़ी औरतें बच्चों को जब किसी अच्छे काम की तरफ रागिब कर देती तो ये कहती थी अल्लाह की ये मर्जी है बेटा, जब किसी बुरे काम से रोकती थी तो कहती थी बेटा ये काम ना करो अल्लाह नाराज होगा। बहुत बड़ा अंश, बहुत बड़ा अंसुर था जब हम बच्चों को खुदा के हवाले से अच्छाई की तरफ बुलाते थे, खुदा के हवाले से बुराई से रोकते थे। आज ये महवर बदल गया, आज हर बात में अब खुदा याद नहीं आता, तुम ये करोगे तो ये तुम्हारा फल होगा, कोई ना कोई कमर्शियल वैल्यू हर अमल का रखा गया। कैरियर बनेगा बेटा, मकतब जाओगे कैरियर बनेगा, कैरियर है खुदा नहीं है।
की नसीहत में भी तासीर कहाँ से पैदा होगी? तासीर तो देने वाला वो है, तासीर तो खुदा देता है कलाम में। भाई कितने शेर कहते हैं, कितने उस्ताद गुजरे हैं दुनिया में, मगर गालिब के कलाम में तासीर है, मीर के कलाम में तासीर है, अनीस के कलाम में तासीर है, दबीर के कलाम में तासीर है। क्यों तासीर है? 200 बरस गुजर गए हैं दबीर और अनीस को, अब भी उनका एक मिसरा पढ़ा जाता है। हजारों बार का सुना हुआ मरसिया फिर छेड़ के देखिए, ये कहां से है जो तासीर ताजा ब ताजा कलाम में मौजूद है? खालिक कलाम मर गया मगर तासीर अदा करने वाला जिंदा है। हदीस याद आ रही है तो गुजारिश करता चलूं, और उसमें भी जवानों के लिए बड़ी नसीहत और इबरत और जाज़िबियत है। जवान क्या चाहते हैं, क्या नहीं चाहते? जवान क्या चाहते हैं? अरे भाई क्या क्या नहीं चाहते? दौलत चाहिए, इज्जत चाहिए, आबरू चाहिए, अजमत चाहिए, शोहरत चाहिए, सब चाहिए। मैं छोटी छोटी चीज़ों का जिक्र नहीं कर रहा हूँ, हो सकता है वो छोटी छोटी चीज़ें आपके लिए बड़ी बड़ी हों, मगर इज्जत आबरू अजमत वजाहत चाहिए नहीं चाहिए? हुजूर फरमाते हैं कि इन्ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला युकस्सिमु अस्सना कमा युकस्सिमु अर-रिज़्क, अल्लाह उसी तरह इंसान को हुस्न सना और अच्छी शोहरत अता फरमाता है जिस तरह वो रिस्क अता फरमाता है। जिस तरह अल्लाह रिस्क अता करता है उसी तरह अल्लाह किसी बंदे को नेक नामी अता करता है। तो नेक नामी कौन अता करता है? अल्लाह। अपने जोरे बाजू से कोई नेक नामी नहीं हासिल कर सकता, कतन नहीं, भुला दीजिए, फरामोश कर दीजिए। नेक नामी सिर्फ एक बलंदर सलावत पढ़ दीजिए, एक और बलंदर सलावत, जिस तरह वो रिस्क तकसीम करता है उसी तरह वो हुस्न तना नेक नामी, सिर्फ शोहरत नहीं कह रहा हूं, नेक नामी खुदा अता करता है। दोबारा जिस तरह खुदा नेक नामी अदा करता है उसी तरह खुदा तासीर देता है कलाम में। कल माएँ नसीहत करती थी बच्चों पे असर होता था, आज माएँ नसीहत करती हैं असर नहीं होता। कल खुदा के लिए माएँ सोचती थी, आज खुदी के लिए सोचती हैं। मुझे मालूम है बारिश के बावजूद बहुत दूर से ख़वातीन भी आई हैं, सुन रही हैं, तो वो सुने, पूछती हैं मौलाना बच्चे को नसीहत करती हूँ असर नहीं होता? मैं कहती हूँ पढ़ ले,
पहले माएं कहती थी खुदा खुश होगा इसलिए पढ़ो, अब माएं कहती है कि पढ़ो ताकि कैरियर बन जाए। कैरियर कोई चीज नहीं है जो तासीर दे सके कलाम में, ये खुदा है जो कलाम में तासीर अता करता है। पहले माएं कहती थी बेटा अल्लाह के रसूल खुश होंगे, मौला खुश होंगे, अच्छे इंसान बनो। अब क्या, ना अल्लाह के रसूल का हवाला आता है ना मौला का हवाला आता है, है? और जब बच्चों को लेकर बैठती हैं माएँ, उस वक्त भी ना अल्लाह जहन में होता है, ना रसूल जहन में होता है, ना मौला जहन में होते हैं, उस वक्त बच्चे का कैरियर है ना। जिसने बच्चा दिया है वो आपसे ज्यादा उस बच्चे के कैरियर की फिक्र रखता है। आप इस बच्चे को उसकी खातिर तरबियत करें, उसकी खातिर, खुदा की खातिर। तो बात ये आगे बढ़ गई, वह तो सिर्फ गालिब का हवाला था। देखिए आखिरत का मौजू अहम है, कितना अहम है। गालिब के दीवान का जो पहला मतला है, नक्श पर यादी है किसकी शोखी तहरीर का, कागजी है बेरहन हर पे करे तस्वीर का। किसी मौलवी का शेर तो नहीं है ना, गालिब बादा खार का शेर है। इस शेर में फिक्र क्या है? इस शेर में खुदा की कसम अजीम अशआर में से एक शेर है, दुनिया के अजीम तरीन अशआर में से एक शेर। अगर गालिब कुछ न कहते जिंदगी भर, सिर्फ ये एक मतला कहके मर जाते, तब भी वो दुनिया के बड़े शुआरा में शुमार किए जाने के लायक हो। ये मतला अपनी जगह बेहतरीन हम्द का भी मतला है, ये मतला अपनी जगह बेहतरीन मुनाजात और दुआ का भी मतला है, और इस मतले में बेहतरीन तसव्वुर आखिरत भी मौजूद है। एक हैरत और इस्तेजाब के लहजे में खुदा ने गोया हम की है खुदा की, तगज्जुब के लहजे में नक्श फरियादी है किसकी शोखिए तहरीर का, किसकी किसकी। इसमें जो हैरत है, बेपनाह हैरत, बेपनाह इस्तेजाब, बेपनाह मुबालगा, शेरी एतबार से वो जहन को रब अकबर की तरफ ले जाता है। कौन है इस कायनात का खालिक, कौन है इस कायनात का खालिक जिसने इतनी हसीन इतनी बोलती हुई तस्वीरें बनाई इतनी बोलती हुई तस्वीरें। कायनात की हर चीज बोलती हुई नजर आती है, इसलिए कि हर चीज फरियादी जो है, और फरियादी होने के बावजूद यही लफ्ज फरियादी और दूसरे मिसरे में कागजी है बेरहन हर पे करे तस्वीर का। ये अब सब लोग जानते होंगे आप हजरात, मैं कोई शेर की शर्ह करने थोड़ी बैठा हूँ मेंबर पर, मगर मैं मौजू की अहमियत के लिए अर्ज कर रहा हूँ कि ये मौजू हर धड़कते हुए दिल का मौजू है, हर सोचते हुए जहन का मौजू है। खुदा और आखिरत, खुदा और आखिरत, इस फिक्र से कोई आजाद नहीं हो सकता, इस फिक्र से कोई जहन और कोई जमीर खाली नहीं रह सकता। हर जहन की तलब खुदा है, हर जमीर की तलब आखिरत। और फरमा रहे हैं कागजी पहरहन कहते हैं उसको, कहते थे एक रस्म थी ईरान में फारस में कि जो दादखा होता था, मुस्तगीस होता था, इस्तगासा लेके जाता था, जो अपनी फरियाद लेके जाता था मुकदमा हाकिम के सामने, वो कागजी लिबास पहन के जाता था ताकि देख के मालूम हो कि ये सितम रसीदा है, मजलूम है, इसकी फरियाद सुनना है, वो एक अलामत थी। आजकल
جو لوگ مستغیث ہوتے ہیں وہ کوئی علامت نہیں رکھتے, جو قاضی ہے اسے ایک خاص لباس پہنایا جاتا ہے. اس لیے کہ اس دور میں سب سے زیادہ مظلوم تو جج ہی ہوتا ہے, یا جو وکلا ہیں وہ ایک خاص لباس پہنتے ہیں, لیکن جو مستغیث ہے بیچارہ اس کا کوئی مخصوص لباس نہیں ہے. تو وہ فریادی جو ہے ایک لباس پہن کے جاتا تھا. یہ فریادی کا تصور, داد خواہی کا تصور, عدل و انصاف کی طلب, یہ ہر ذہن و ضمیر میں موجود ہے. یعنی آخرت کا مضمون و موضوع ہمارے اور آپ کی زندگی کی ضرورت ہے, ہماری فطرت سے جڑا ہوا ہے, ہمارے دل سے جڑا ہوا مضمون ہے, اور عظمت انسانی کے ساتھ بھی جڑا ہوا مضمون ہے. اب یہاں خاص عظمت انسانی کا ایک پہلو یہ بھی ہے, توجہ رہے, کہ اگرچہ کائنات کی ہر شے داد طلب ہے, ذرہ ذرہ داد طلب ہے, پتا پتا داد طلب ہے. داد طلب یعنی تعریف طلب نہیں, داد طلب یعنی انصاف طلب. داد انصاف, داد طلب ہے ہر شے, ہر نفس فریادی ہے, ہر نفس کاغذی پیرہن پہنے ہوئے ہے گویا, اور یہ کاغذی پیرہن پہن کر پوری کائنات کسی ایک کی تلاش میں ہے. یہ تلاش اپنی اصل کی بھی تلاش ہے اور اپنے زندگی کے محاسبے کی بھی تلاش. توجہ ہے. اچھا, اگر یہ بات ذہن نشین ہو جائے کہ آخرت و قیامت کا مضمون کتنا اہم ہے, تو پھر عرض کروں کہ اگرچہ کائنات کی ہر شے روز آخرت کی منتظر ہے, لیکن خصوصیت کے ساتھ یہ شرف انسان کو بخشا گیا کہ روز حشر انسانوں کے لیے قائم ہوگا. توجہ ہے, اپنا اعزاز دیکھ رہے ہیں. ہر چیز اس کی بارگاہ میں پہنچنا چاہتی ہے, مگر وہ اپنی بارگاہ میں بلا رہا ہے صرف انسان کو. عظمت دیکھی اپنی, احساس ہوا کچھ؟ لوگ آخرت سے ڈرتے ہیں, ڈرنا بھی چاہیے, مگر ڈر کی دو قسمیں ہوتی ہیں, خوف کی دو قسمیں ہوتی ہیں. اردو میں لے دے کر ایک ہی لفظ, ایک ہی کلمہ ڈر ہے. عربی میں بہت سے الفاظ ہیں, خوف, خشیت, خشوع, خضوع, مراتب ہیں نفس کے. تقوی, تقوی کا ترجمہ خوف نہ کیا کیجیے. تقوی میں ڈر کا مفہوم ضمنی ہے, اصلی نہیں ہے. اور کیا ہے وہاں پر بھی مفہوم؟ خوف ایک منفی ہوتا ہے, ایک مثبت. منفی یہ ہے کہ جیسے ہمیں سانپ سے ڈر لگتا ہے, مثبت یہ ہے کہ جیسے کسی شفیق بزرگوار بزرگ ہستی کے سامنے جاتے ہوئے ڈر معلوم ہوتا ہے. معلوم ہے بزرگ ہے, معلوم ہے شفیق ہے, معلوم ہے ہمیں چاہتا ہے, معلوم ہے ہمیں گزند نہیں پہنچائے گا, پھر بھی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہوئے ایک ڈر محسوس ہوتا ہے کہ کہیں ہم سے اس کے خلاف ادب کوئی انجام, کوئی کام سرزد نہ ہو جائے. یہ خوف ہوتا ہے نا, یہ خوف مثبت خوف ہے, یہ خوف منفی خوف ہرگز نہیں ہے. ہم میں اور آپ میں آخرت کا یہ خوف ہونا چاہیے کہ رب اکبر نے اپنی بارگاہ میں طلب کیا ہے, تو ہم اس انداز سے حاضری دیں کہ اس کی بارگاہ کے آداب پامال نہ ہو جائیں. اور عرض کروں گناہوں سے بھی ڈرنا چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں, گناہوں سے ڈرنا چاہیے, خوف کرنا چاہیے, مگر رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے.
रहमत से। इसीलिए मैंने कई बरस हुए, अब वो सारा मजमून तो कुछ और था, इस वक्त ज़हन में नहीं है कि क्या मैंने पढ़ा था, तकरीबन 4 बरस या 5 बरस कबल कराची में मदीनतुल इल्म की मजलिसों में 2 साल तक मुतवातिर मैंने आखिरत और क़यामत के मौजू पर 10 मजलिसें पढ़ी थीं, और उसका उन्वान था ईद हश्र या जश्न महशर। अगर आपकी ज़हानतें बेदार हैं तो इन 2 तरकीबों में बहुत कुछ कह दिया है मैंने। आखिरत के तसव्वुर से रोए वो के जो शफीअ न रखते हों, आप शफीअ रखते हैं, और इसलिए एक मोमिन की शान जो होती है, मोमिन की शान। देखिए एक हदीस और मुझे याद आ गई, वो ख़ास मेरे लिए है इस वक्त, लेकिन बता देता हूँ, वो जहन में बार बार मेरे जहन में बार बार दस्तक हल्का लफ्ज है। सरजनिश कर हदीस ये है कि बदतरीन फकीर वो है जो लोगों को खौफ खुदा से आज़ाद कर दे या रहमत खुदा से मायूस कर दे। अब बताइए मुश्किल है कि नहीं, ना हम खौफ खुदा से आज़ाद कर सकते हैं ना रहमत खुदा से मायूस कर सकते। और माने मेरी मुश्किल समझ रहे हैं आप, मैं किसी बड़े से बड़े गुनाहगार को, गुनाहों में डूबा हुआ इंसान, सर से बैठकर गुनाहों में डूबा हुआ इंसान, रूए जमीन पर जितने रेत के जर्रे हैं उन्हें कोई गिन नहीं सकता, अगर उतने भी गुनाह कोई कर चुका हो तब भी मेरे अंदर ये हिम्मत नहीं है और मुझे ये इजाजत नहीं है कि मैं उसे रहमत खुदा से मायूस कर दूं। बलंदर सलावत पढ़िए मोहम्मद, ये इतना करीब किए दे रहे हैं कि मेरा मुंह ही बंद हो जाएगा, मैं बोल क्या सकूंगा। अरे भाई आपके सामने पूरी दस्तगाह रखी हुई है, आप वहाँ से साउंड कंट्रोल करें, एक बुलंदर सलावात पढ़ें मोहम्मद। मुझे हक नहीं है कि मैं किसी गुनाहगार को मायूस करूँ रहमत खुदा से मायूस, और वो भी उस रहमत खुदा से, उस खुदा की रहमत से जिसने मुस्तफ़ा मुर्तज़ा ज़हरा हसन और हुसैन जैसे शफाअत करने वाले अता किए। और उस मोमिन को मायूस करूं कि जो इनकी मोहब्बत और विलायत का दम भरता हो। मैं इस रिवायत से चश्मपोशी नहीं कर सकता, ये रिवायत सही है, दुरुस्त है। फरमाया गया, मुतअद्दिद मासूमीन ने फरमाया है कि अगर कोई शख्स दुनिया के सहराओं की तमाम रेत के जर्रों के हम अटक भी गुनाह कर चुका हो मगर उसे रहमत खुदा से मायूस नहीं होना चाहिए, बशर्ते कि वो हमारी विलायत भी रखता हो।
सही हदीस है, छोटे मोटे मुहदिसों से ना पूछिएगा, ये हदीस पूछिएगा जाके इमाम बुखारी से, पूछिएगा, पूछिए इमाम बुखारी से, पूछिए इमाम मुस्लिम से, पूछिए हजरत तिर्मिजी से, पूछिए इमाम अहमद इब्ने हंबल से, देखिए मुस्तद अहमद इब्ने हंबल, देखिए कंजुल उमाल, देखिए मुस्तदरक उल मुस्तदरक सहीहैन, अल मुस्तदरक अल सहीहैन हजरत इमाम हाकिम नेशापुरी, इन बड़े बड़े इमामों से पूछिएगा कि ये कहा गया है या नहीं, और हमारे उलमा से भी पूछिएगा, कोलैनी से पूछिए, सदूक से पूछिए, अल्लामा मजलिसी से पूछिए, अल्लामा हुर्रे आमिली से पूछिए, पूछिए, वो कहेंगे सही हदीस से मासूम ने फरमाया, तुमने अगर रेत के जर्रों के बराबर भी गुनाह किया है और हमारी विलायत रखते हो तो नजात से मायूस ना होना, रहमत खुदा से मायूस ना होना, एक तरफ ये हक है, एक तरफ ये हक है, दूसरी तरफ मुझ में हिम्मत नहीं है कि मैं किसी ऐसे शख्स को भी जिसने जिंदगी में कोई भी गुनाह ना किया हो खौफ खुदा से बेनियाज कर सकूं। खुदा की कसम जलाले इलाही जमाले इलाही मर्तबे कमालात इलाहिया उसके शायान शान इबादत कौन है जो कर सके, गुनाह न करना कोई एहसान है खुदा पर, कौन है जो शायान शान माबूद बरहक एक सजदा अदा कर सके, खुदा की कसम इस कायनात में कोई नहीं है जो सिर्फ अपनी इबादतों अपनी रियाजतों अपने तक्वा अपने हुस्न अमल की बुनियाद पर नजात पा जाए जब तक कि मोहम्मद उसकी शफाअत न करे। शायर का शेर इस वक्त बेख्तियार याद आ गया जहन में, हजरत नज़ीर बनारसी, ये हिंदुस्तान के तकरीबन नेशनल पोएट की हैसियत भी रखते थे एक अरसे तक, और गज़ल और नज़्म के बहुत मशहूर शायर थे, अवामी शायर थे, और सवाद आज़म से ताल्लुक़ रखते थे, हजरत अहले सुन्नत से ताल्लुक़ रखते थे, मगर क्या मुनक़बत सरकार सैयदुश्शुहदा में शेर का है, जब कीजिएगा और सुन लीजिएगा, फरमाते हैं कि तहे शमशीर सजदा और इतना मोतबर सजदा, तहे शमशीर सजदा और इतना मोतबर सजदा, बताओ बेनियाज अब बंदगी का एतबार आया, बंदगी का एतबार आया, वो हस्तियां कुछ और हैं, मुस्तफा की पेशानी है जो वो सजदे अदा कर सकती है, मुर्तजा की पेशानी है जो वो सजदे अदा कर सकती है, जहरा की पेशानी, हसन और हुसैन की पेशानी, सैयद सज्जाद हैं वो 14 हस्तियां हैं जिनके बराबर अंबिया भी इबादत नहीं कर सकते, जो कह रहा हूँ अंबिया भी इबादत नहीं कर सकते जिनके बराबर,
अगर कोई नबी इनके बराबर इबादत कर सकता होता तो मकाम मेराज में ये जाहिर न किया गया होता कि तमाम नबियों को बैतुल मुकद्दस में जमा करके नमाज मुस्तफा से पढ़वाई गई। ये अलामत है हिफ्ज़ मराते, हिफ्ज़ मराते मुस्तफा की ज़ात कुछ और। हाँ, मेरा इरादा है मेराज के सिलसिले में कुछ बयान बाद में करूँगा इसी लाहौर में सफर में इंशाअल्लाह। लेकिन इस वक्त वह पता नहीं क्यों तेजी से गुजरता जा रहा है और बात तेजी से आगे नहीं बढ़ रही। आज से एक ही तो जुमला कह सका हूं मैं कि न मैं रहमत खुदा से मायूस कर सकता हूं, न मैं खौफ खुदा से आजाद कर सकता हूं। फिर भी इतना जरूर है कि अगर जज्बे विलायत है, शऊरे तौहीद है और दामने मुस्तफा और अहले बैत मुस्तफा हाथ में है तो उम्मीद कवि रहे, खौफ पर गालिब रहे। एक सरशारी रहे और हशर को ईद हशर समझें। हर मोमिन दीदार इलाही का मुतमन्नी है कि नहीं है ना? हर मोमिन दीदार इलाही का मुतमन्नी है, सारे मुसलमान दीदार इलाही के मुंतजर हैं। कौन नहीं है मुतमन्नी दीदार इलाही का? जनाब मूसा कलीमुल्ला, रब्बे अरिनी अंजुरु इलैक, परवरदिगार मैं तुझे देखना चाहता हूं। कौन नहीं है जो खुदा को देखना नहीं चाहता, रब करीम को, रब रहीम को, राजक अजीम को? कौन है जो उसे देखना नहीं चाहता? अंबिया औसिया सब देखना चाहते हैं। बस अब एक जुमला अपनी तरफ से कह दूं, सारी खिलकत वो है जो उसको देखने की मुतमन्नी, लेकिन कुछ हस्तियां ऐसी भी हैं जिन्हें देखने का वो मुतमन्नी है। संभल के कह रहा हूं, समझ समझ के याद रखिएगा। बेसमझे नहीं, पतन नहीं, बेसमझे नहीं, समझ समझ के याद रखिएगा। सब उसके दीदार के मुतमन्नी सब, मगर कोई तो है ना जिनके दीदार का वो मुतमन्नी। अच्छा आप बस अजीब नाजुक मंजिल आ गई यहाँ पर, बातों बातों में क्या क्या मुश्किलें हल हो जाती हैं। अजीजों आप मुझे दाद न दिया करें, दुआ दिया करें, मेरा कुछ इसमें दखल नहीं है, इस मिंबर को निस्बत उससे है। जो बातों बातों में मसला हल कर देता था, बातों बातों सारी खिलकत उसकी मुतमन्नी, मुतमन्नी दीदार, वो भी बात हस्तियों का मुतमन्नी दीदार। अब जब रोजे हश्र होगा तो मंजर ये होगा कि वो तो वो हस्ती है जो नजर आ ही नहीं सकती,
अभी तक उनकी हकीकत आश्कार कहाँ हुई है? अभी हकीकत मुहम्मदिया आश्कार नहीं। निगाह आरिफ चाहिए, कल्ब आरिफ चाहिए इन बातों को समझने के लिए। ज़ुहद तक्वा और तकश्शुफ ज़ाहिरी नहीं, नहीं। कल्ब आरिफ चाहिए, कल्ब आशिक चाहिए इन हकीकतों को समझने के लिए। और फिर वो निगाह बातिन चाहिए जो हकीकत मुहम्मदिया को समझ सके, जो हकीकत मुर्तज़विया को समझ सके, जो हकीकत फातिमिया को समझ सके। हकीकत सैयदुश्शुहदा भी वहाँ सामने आएगी। सारे मुसलमानों का ईमान है ना, क्या ईमान है, क्या यकीन है? शफाअत मोहम्मद करेंगे, ये ईमान है? अच्छा, और मोहम्मद क्या फरमाते हैं? मेरे बेटे हुसैन ने वो कुर्बानी पेश की है कि खुदा ने हक की शफात उसे दे दिया। बस गुफ्तगू आज नहीं रो रहा, ये रसूल का इरशाद है। तमाम बड़े मुहद्दिसीन से पूछ लीजिएगा, मैं मुनाज़राना अंदाज में, मैं रिवायती अंदाज में हवाले देने का आदि नहीं, लेकिन जब तक कोई हदीस अच्छी तरह जांच परख नहीं लेता, जिक्र नहीं करता। पूछने वालों ने पूछा है सरकार से, जब सरकार की जिंदगी में मजलिस हुसैन बर्पा हुई थी, तुम हमसे कहते हो, लोग हमसे कहते हैं कि मजलिस क्यों बर्पा करते हैं? ये वो मजलिस है जो अल्लाह ने बर्पा की है। पहला जाकिर हुसैन अल्लाह है और मलाइका सुनने वाले थे, उसके बाद दूसरा जाकिर हुसैन मोहम्मद मुस्तफ़ा है, अहले बैत सुनने वाले थे, असहाब सुनने वाले थे। हुसैन की शहादत की खबर देते जाते थे, दोनों आंखों से आंसू बहते जाते थे। हदीसों को देखें, लोगों ने पूछा आखिर या रसूल अल्लाह ये मुसीबतें हुसैन पे क्यों पड़ेंगी? का एक रुतबा है, एक मर्तबा है जिसको हुसैन नहीं पा सकते जब तक कि ये कुर्बानियां ना दें। कहा वो कौन सा रुतबा है? कहा वो हक शफाअत है, वो हक शफाअत। यहाँ पर आकर एक जुमला समझें, हक शफाअत असलन किसका है? मुस्तफ़ा का। कुर्बानी के जरिए किसको मिल गया? हुसैन को। इसीलिए तो मुस्तफ़ा ने कहा था हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, मुझसे है मैं हुसैन से। इस एक छोटी सी हदीस के कितने पहलू हैं खुदा के कसम, कितने पहलू। हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन की कितनी मानवियतें हैं, एक पूरा अशरा पढ़ा जाए तब भी इस छोटे से इरशादे पैगंबर की तफसीर का हक शायद अदा ना हो पाए। हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, लेकिन बस आज आखिरत का तज़किरा छेड़ा है, कल कुछ और अर्ज करूँगा। अब आपकी आंखों से आंसू उबल रहे हैं, मैं देख रहा हूँ, आप सब्र व ज़ब्त का पहरा लगा रहे हैं, मगर ये आंखें मिली ही हैं हुसैन पर रोने के लिए। खुदा की हमारे चेहरे पे ये आंखें सिर्फ हुसैन पे गिरिया करने के लिए। हम जब हुसैन पे गिरिया करते हैं तो इन आंखों का नूर बढ़ता है। फर्क है दोनों गिरिये में। यूसुफ पर गिरिया करने से आंखों का नूर जायल हो गया था, ये हुसैन पर गिरिया है जो आंखों का नूर बढ़ाता है, जो हकीकतों को दिखाता है। हकीकत तौहीद, हकीकत नबुव्वत, हकीकत आखिरत, हकीकत दीन, हकीकत इस्मत, हकीकत तक्वा, इतनी हकीकतें, हकीकत शरीयत,
हकीकत शफाअत, हकीकत विलायत, ये सब हमें नजर आती है जब हमारी आंखें अश्के अज़ा से धुल जाती हैं। खुदा आपको हमेशा गमे हुसैन में अश्कबार रखे। बस चंद जुमले काफी होते हैं आपके। आपको हक है कयामत तक गिरिया करने का, इसलिए कि जिन हस्तियों को हुसैन पर गिरिया करना था उनके गिरिये पर पाबंदी आयद कर दी गई। मैंने चंद जुमले कहे थे हैदराबाद सिंध में, और उस जुमले के पीछे कुरानी इस्तेदलाल भी है, हदीस भी है, तारीख भी है, मगर अब मकाम मसाइल में तफसील की गुंजाइश तो होती नहीं है। दुनिया आज़ादारी पे पाबंदी लगाना चाहती है, मुख्तलिफ तरीक़ों से आज़ादारी को मिटाना चाहती है, इस इंस्टीट्यूशन को ख़त्म कर देना चाहती है कि कब तक रोगे, कब तक मातम करोगे, कब तक गिरिया करोगे। खुदा के वास्ते दुनिया ये बात समझ ले, अगर हमने रोना बंद कर दिया तो आसमान खून के आंसुओं से रोएगा। अगर हमने रोना बंद कर दिया तो जमीन खून उगलने लगेगी। अगर हमने मातम करना छोड़ दिया दरख्त की शाखें मातम करेंगी, वहूश और तुयूर मातम करेंगे। इसलिए कि ये कब हुआ था, हुसैन का गम आज भी ताज़ा है, हुसैन का लहू आज भी ताज़ा है, खुश्क नहीं हुआ है हुसैन का लहू, मगर आज आसमान क्यों नहीं रोता, इसलिए कि रोने वाले मौजूद हैं। अल्लामे जलालुद्दीन सुयूती की तफसीर उठाकर देखिए, उस तफसीर में लिखा हुआ है शहादत हुसैन के बाद आसमान खून के आंसुओं से रोया। क्यों रोया? इसलिए कि जिन्हें रोना था उन पर पाबंदी लगा दी गई थी। ज़ैनब को रोने का हक नहीं था, उम्मे कुलसूम को रोने का हक नहीं दिया गया। अरे 4 साल की बच्ची, वो भी अगर बाप को याद करके रोती थी तो ताजियानों से अजियत दी जाती थी। अजरुकुम अल्लाह। बस गुफ्तगू को तमाम कर रहा हूं। काफिला इन दिनों कहां होगा? 61 हिजरी के माहे मुहर्रम और सफर कीजिए, काफिला शाम में है, शाम में दमिश्क में है। दमिश्क में कहां है? जिंदान में है। ये अल्फाज किसका? काफिला जिंदान में है, आले रसूल का काफिला। किसका काफिला जिंदान में है? अहले बैत अहार का काफिला। ज़ैनब जिंदानी है, सैयद सज्जाद जिंदानी है, और जिंदान भी कैसा कि जहां दिन की धूप और रात की ओस। खुदा मालूम काफिले में कितने बच्चे थे, कितने बच्चे तो रास्ते में हलाक हो गए, लेकिन चंद बच्चे थे जो शाम तक रहे, और वो बच्चे अपनी माओं से, फूफियों से गुफ्तगू करते थे। बच्चे, छोटे बच्चे, उनकी नफ्सियात क्या होती है? छोटे बच्चे रास्ता चलते एक नहीं कई रावियों ने सुनी है ये बातें कि कोई छोटी सी बच्ची सरे शाम पूछती है, फूफी अम्मा ये परिंदे कहाँ जा रहे हैं? फूफी कहती है बेटा ये अब अपने घोंसलों की तरफ, अपने घरों की तरफ जा रहे हैं। वो पूछती है फूफी अम्मा हम अपने घर वापस कब जाएंगे? इन्ना लिल्लाह।
जितने हाजरीन हैं उनके गुनाहों को बख्श दे। माबूद हम सबको दामाने विलायत से मुतमस्सिक रख। परवरदिगार हम सबको शफाअत हुसैन रोजी फरमा। माबूद परवरदिगार मिल्लत इस्लामिया को तहजीब मोहम्मद वाले मोहम्मद के सांचे में ढाल दे। परवरदिगार आलम इंसानियत बेचैन है, कराह रहा है, फर्जंद जहरा को इज़्ने ज़हूर अता फरमा और उनके हाथों से